जिसने अपमान सहकर भी शांति नहीं खोई, जिसने कष्ट झेलकर भी प्रेम नहीं छोड़ा, वही जानता है आत्मा की सच्ची शक्ति क्या होती है। सहनशीलता कमजोरी नहीं है, ये वो अग्नि है जिसमें आत्मा तप कर हीरा बनती है। हर मनुष्य के जीवन में ऐसे क्षण आते हैं जहां क्रोध आसान लगता है और धैर्य कठिन, पर श्री कृष्ण कहते हैं जो कठिन को चुन लेता है वही दिव्यता को पा लेता है। सहनशीलता का अर्थ है दर्द को महसूस करना, पर उस दर्द को विष बनने से रोक देना।